तो सब्सक्राइब कीजिए ग्लैम विथ मी को और बेल आइकन को क्लिक कीजिए लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए, एंड ये बिल्कुल फ्री है। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल ग्लैम विथ मी। एज यू नो, मैं हूं मोनोस्विता और आज का वीडियो के टॉपिक है सैटरडे इवनिंग रूटीन का। तो सैटरडे एंड संडे मेरे हस्बैंड के ऑफिस छुट्टी होता है, तो हम सैटरडे एंड संडे को घूमने जाते हैं बाहर। तो आपका शायद पता है हैदराबाद में बहुत ज़्यादा गर्मी होता है। वैसे इंडिया में सारे जगह बहुत ज़्यादा गर्मी जो है वो बढ़ चुकी है, तो इधर पे इतना ज़्यादा गर्मी है कि हम लोग सुबह को घूमने को नहीं जा सकते। इतनी गर्मी है बाहर, अगर हम जा रहे हैं ना तो मतलब ऐसा होता है, तो इसीलिए हम नहीं जा रहे हैं। और एक चीज़ हो रहा है कि मेरे हस्बैंड थोड़ा सा वेट गेन कर रहा है, तो इसीलिए मैं सोच रही थी कि एटलीस्ट हफ्ते में एक दिन हम कोई पार्क या ऐसे कोई जगह पे जाए जहाँ पे जाके वो थोड़ा सा वॉकिंग कर ले और उसका हेल्थ जो है वो ठीक रहे। तो इसके लिए हम लोग ने सोचा है कि सैटरडे को हम घूमने नहीं जाएंगे। हर एक सैटरडे हम एक पास में एक पार्क है उसमें जाएंगे और वो 1 से 1.5 घंटा वहाँ पे वॉकिंग करेगा। तो वही जा रहे हैं हम लोग। आपको भी मैं लेके जाऊंगी, पहले रेडी हो लेती हूँ। मैं रेडी हो गई हूँ 5 मिनट के अंदर। कुछ नहीं, बस थोड़ा सा बीबी क्रीम एंड थोड़ा सा सन पफ पाउडर एंड थोड़ा सा सिंदूर, थोड़ा सा बिंदी, ईयररिंग, लिपस्टिक, काजल, आईलाइनर, दैट्स ऑल। तो चलिए पार्क चलते हैं।
सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गया है एंड आपके वजह से ये हो पाया है। तो ऐसे ही आप मेरे साथ जुड़े रहिए और मुझे ऐसे ही प्यार करते रहिए। तो ये तो एक छोटा वाला माइलस्टोन है, मैं और भी बड़ा बड़ा माइलस्टोन क्रॉस करना चाहती हूँ आपके प्यार से। एंड उसी के वजह से हम लोग गए थे खाना खाने, मतलब स्नैक्स वैक्स कुछ खाने शाम को। वैसे हम लोग बाहर कभी भी नहीं खाते हैं, खूब बहुत ही कम खाते हैं। तो मेरे हस्बैंड ने बोला था आज तो खाना ही पड़ेगा क्योंकि आज तुम्हारा 1K सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गया है। तो मैंने बोला ठीक है चलो खा लेते हैं। और रात के खाने में राजमा चावल बनाया था मैंने सुबह को। तो रात में मैं काफ़ी ज़्यादा बनाती हूँ ताकि वो रात में भी हो जाए। तो सुबह को चावल के साथ खा लिया, रात को रोटी के साथ खाएंगे, थोड़ा सा सलाद या कुछ रायता वगैरह बना लूँगी। एंड थोड़ा सा खीर भी है, बंगाली स्पेशल खीर, मतलब बंगाली स्पेशल पायस बोलते हैं उसको, वो भी है, मेरी मम्मी ने बनाया था। तो उसके साथ हमारा जो डिनर है वो हो जाएगा। तो आप मेरे वीडियो देखते रहिए। टिल देन टेक केयर।